सो हेलो गाइस, राम राम सभी को, जय श्री राम। और दोस्तों आज है छुट्टी, और छुट्टी किसकी है भैया? छुट्टी आज रामनवमी की। सबको ढेर सारी शुभकामनाएं रामनवमी की। तो दोस्तों मैं सोच रहा हूँ थोड़ा घूम के आते हैं और आपको भी चक्कर लगवाते हैं। खुद तो चक्कर लगा रहा हूँ, आपको भी चक्कर लगवा लेता हूँ। और आज हम क्या करेंगे ब्लॉग में? आज करेंगे थोड़ी सी घुमा घामी और साथ में आपको एग्जॉस्ट की साउंड सुनाएंगे। आज जो हमने उस दिन फिट किया था, उस दिन मैं पूरा सुना नहीं पाया क्योंकि मुझे उस वक्त घर भी आना था और साथ में बारिश भी लगी थी, मौसम ख़राब था। तो इसलिए जितना हो सका उतना शूट किया, लेकिन आज मैं आपको प्योर साउंड सुनाऊंगा एग्जॉस्ट की और रिएक्शन दिखाऊंगा लोगों के। देखते हैं किस तरह से रिएक्शन मिलते हैं हमें। तो हम चलते हैं, अभी निकलते हैं और उसी रोड पे जाएंगे खाली वाली। पहले निकलेंगे हम सिटी से, देखते हैं क्या क्या रिएक्शन मिलते हैं या नहीं मिलते, देखा जाएगा। लेकिन जब से मैंने ये लगाया ना एग्जॉस्ट, खतरनाक रिएक्शन आ रहे हैं। आज मिलेंगे नहीं मिलेंगे मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी होगा मज़े करते हुए जाएंगे। तो चलिए चलते हैं फटाफट। हाँ तो भैया हम होके सवार अपने मिस्टर ब्लेज पे निकल चुके हैं, ठीक है। और उम्मीद करते हैं कि बड़ी बड़ी रिएक्शन हमें मिलेंगे इस वीडियो में, पूरी उम्मीद है। तो हम कोशिश करेंगे आपको रिएक्शन दिखाने की और ज़रा घूम के आएंगे आज। देखते हैं कहाँ चलते हैं। या तो मैं उसी रोड पे लेके जाऊँगा आपको जहाँ पहले भी एक बार लेके गया हूँ। एक्चुअली 2 बार लेके गया हूँ, एक्चुअली 3 बार लेके गया हूँ। साथ में एग्जॉस्ट का जो आपको फील आ रहा होगा इस वक्त, वो भी हेडफोन लगा लो आप, तभी मज़ा आएगा आपको सुनने का, ऐसा नहीं आएगा। तो हेडफोन इज़ नेसेसरी। फर्स्ट रिएक्शन मुझे मिल चुका है। अभी एक बंदा गया यहाँ से, इसको मैं स्लो मोशन में करके दिखाऊंगा आपको। जो भी रिएक्शन मिलेंगे ना मुझे, वो मैं आपको स्लो मोशन में दिखाऊंगा। एक और मिल गया, मतलब सब नोटिस कर रहे हैं कि कुछ जा रहा है नहीं मज़ा? एक और मिला अभी। तो इस वक्त हम हैं बनतालाब सिटी के अंदर एंटर हुए हैं और यहाँ पे हमें काफ़ी खासी जो है जनता मिल जाएगी रिएक्शन के लिए। अब कौन सा रिएक्शन कहाँ से आएगा ये तो मैं नोटिस नहीं कर सकता क्योंकि कैमरा सामने मेरे लगे है। जो कैमरे में आएगा तो उसी का दिखा पाऊँगा। मैं भी खुद ध्यान देता हूँ कि कौन कौन नोटिस कर रहा है। अरे भाई क्या है, जाने दो यार। चलो एक और मिल गया। ज़्यादातर मुझे जो यंग लड़के हैं ना, बच्चे हैं, वो रिएक्शन देते हैं। तो अभी एक अंकल जी जो साइड से जा रहे थे उन्होंने रिएक्शन दिया, पता नहीं कैमरे में कैद हुआ या नहीं। यहाँ कुछ लगता मसला हो गया पीछे। आप एग्जॉस्ट का फील लो, हम रिएक्शन का लेते हैं। यार ये ना खुद आगे जा रहा है ना मुझे जाने दे रहा, कर क्या रहा है? ये तो खुद जा भाई, ये तो मुझे जाने दे, हद है तेरी। कबाब में हड्डी बन बैठा है यार ये। भाई साहब रिएक्शन मिला अभी एक बाइक वाले से, मुड़ मुड़ के देखा पीछे कि क्या जा रहा है ये। यही तो चाहिए, यही तो रिएक्शन चाहिए था मुझे। अल्लाह 8,500 रुपये खर्चा मैंने रिएक्शन के लिए, 8,500 खर्च के भी रिएक्शन नहीं मिलता, लाना था फिर। अरे हम पेट्रोल भर लेते हैं यार। क्या दिख रहा है? हाँ हलवाई क्या? तो भाई अभी एक और रिएक्शन मिल गया, पता नहीं नोटिस किया आपने नहीं किया। स्कूटी वाला मुझे घूरे जा रहा था तब से। पर मज़ा जो आ रहा है चलाने का, और जो साउंड आ रही है बाइक से, गाइस क्या ही बताऊँ मैं आपको, क्या ही सुकून मिल रहा है। हाँ हाँ हाँ, पूरी सुपर बाइक वाली फीलिंग आ रही, माँ कसम। हाँ हाँ हाँ, जो बेस है ना इस वक्त एक एग्जॉस्ट का, मतलब पूरा पुर्जा हिल गया मेरा वाइब्रेशन से, ऐसी साउंड है। तो दोस्तों मैं ना इस साइड से जा रहा हूँ, ठीक है।
आई नो कि मैं पहले भी कई बार यहाँ से हो चुका हूँ। पहले मेरे पास ऑप्शन था कि मैं अखनूर से होके आऊँ या फिर मैं सिटी से होके आऊँ, यानी मैं इसी रोड से जाऊँगा। आज मैं पूरे एंड तक जाऊँगा जहाँ तक रुकेगी ये रोड, फिर वहाँ से कट मार के सिटी से निकलूँगा ताकि रिएक्शन भी मिल जाए सिटी में, ठीक है। इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस साइड से ही निकलता हूँ। तो अब मैं पता क्या करूँगा, अब मैं करूँगा कैमरे को आगे फिट, ठीक है, ताकि पीछे का व्यू भी आ जाए और साथ में थोड़ा नाचा ना गाना भी हो जाए एज यूजुअल। तेनों सत्त समुंदरों पार तोहफे विच दे के हार, तेनों खूब करा मैं प्यार, पिलो बत्तियां बुझा के आया मुड़ तेरा देसी कलाकार, तेनों डीके मेरी कार, तू नजर मेरे ते मार, दिलों अखियां मिला के तो ये रही राधे भैया की बाइक और ये रहे मिस्टर ब्लेज हमें मज़ा देते हुए आज। और क्या ही बताएं, क्या भाई स्क्रैच कहाँ से पड़ गए इतने सारे, हो क्या रहा है ये, लगता फिर से कंपाउंड डालना पड़ेगा। कितना खूबसूरत है भाई साहब, कितना खूबसूरत है, वाह वाह वाह। और क्या ही रोड है ये, इस पे आके ऐसा लगता है मैं किसी अलग देश में हूँ, ऐसे यूएसए वाली फीलिंग आती है, कैलिफोर्निया टाइप। कैलिफोर्निया की रोड पे जा रहा हूँ, लेकिन ये नहीं है, कैलिफोर्निया नहीं है, यही अपना देश है, अपना भारत, अपना जम्मू। जी हाँ, ये जम्मू है। तो भैया ये पहुँच चुके हम यहीं पे। हाँ जी हाँ, ब्लॉगर है, हमें सब्सक्राइब कर दें प्लीज़। ऐसे घूर घूर कर ना जाए, घूरने के हम पैसे नहीं लेते हैं, नहीं सब्सक्राइब करने के लिए घूरना जना मर्जी घूरो। आज हम जाएंगे सीधा सीधा एकदम बिल्कुल स्ट्रेट। तो चलिए पहले करते हैं हम बाइक ऑन और आपको सुनाते हैं एग्जॉस्ट यहाँ पे, ठीक है। करते हैं बटन को और सुनिए ये मधुर आवाज़ जो आपको आ रही है। मीरा साहब तक, मीरा साहब तक रहा, हाँ उधर तक है, प्रॉपर है, उधर आगे नहीं है मैं। आपको साउंड इस बाइक की कैसा लगा, आपका एग्जॉस्ट कमेंट में जरूर बताना और लाइक ठोक देना अगर आपको पसंद आया तो। मुझे तो बहुत पसंद आ रहा है भाई साहब, और जो मज़ा और सुकून आ रहा है इसको बुम बुम करने के बाद वो लग ही है। खैर अब हम यहाँ से निकलते हैं, यहाँ से अलविदा कहते हुए इस जगह को, बहुत ही खूबसूरत है। ओह मन तो करा इस हाईवे पे ही लेट जाऊँ मैं। वहाँ दूर दूर तक अगर आप देखें तो क्या ही नज़ारा भाई साहब, सामने देखें आप। चलिए चलते हैं यहाँ से अब हम।
भाई लास्ट टाइम जब मैं आया था तब ऐसी रोड थी नहीं यहाँ पर, तब थोड़े खड्डे वड्डे थे। आज देख रहे हो कि पुल किस तरह से कितना मतलब साफ़ सुथरा होगा, क्या यहाँ पे मतलब काम किया गया है नेक्स्ट लेवल। 2 महीने बाद आ रहा हूँ मेरे ख्याल से, और आप देख सकते हो क्या हाल है रोड का, मतलब एकदम साफ़ कर दी गई है, देख सकते हो सामने, मज़ा आ गया। क्या मस्त रोड बनाई है यार, एकदम पूरा मतलब तारकोल तो है ही नहीं बिछाई, पूरा का पूरा सीमेंटेड रोड है। अब देख रहे हो आप, मतलब भाई को इस पर बाइक चलाते जो खुशी मिल रही है ना, उसका कोई मैच नहीं है। माँ कसम जो आसपास की सीनरी वो तो नेक्स्ट लेवल ही है, मतलब ध्यान जाता ही नहीं आगे, सिर्फ आगे पीछे की खूबसूरती दिखने में ही है, बाइक की तरफ ध्यान ही नहीं मेरा इस वक्त। अरे अरे भैंस की आप, ये क्या हो गया, ये कहाँ फंस गया मैं, आज मुझे सिटी में जाना था, ये क्या हो गया, इधर इधर क्या बोल गया ये, तेरी भैंस की घुसा दी मैंने। बंद है, उधर जाना रास्ता है कोई अगुआ, हाँ वो पुल है भाई साहब, रास्ता हम रोड से कंटिन्यू नहीं कर सकते, ये क्या हो गया, नीचे से जो रास्ता है रास्ता है, तभी बड़ी साइड से किनारे किनारे से देखते हैं कहाँ लेके जाता है। हमें तो सिटी में घुसना था, लगता है ऐसे नहीं घुस पाएंगे हम। ए निकलता उधर है, अच्छा वो पुले को निकला ना आगे, ठीक है। चलो भाई साहब देखते कहाँ ले चलता है हमें, ये कोई नया रास्ता है भाई साहब, से जाना पड़ेगा, इसकी छोटी रोड तो वही थोड़ी ऑफ रोडिंग हो जाएगी। यहाँ से मोड़ काटना पड़ेगा और यहाँ से जाना पड़ेगा, और यहाँ है आज की टैक्सी कराने वाली रोड। अरे कहाँ लेके जाएगा, ऐसा ना हो वापस आना पड़ जाए मुझे भाई, ये तो एडवेंचर हो गया रास्ते में। मेरे ख्याल से एंटर होना है, सामने तवी है और यहाँ है जंगल। अरे भैया जंगल में मंगल भी हो सकता है, ये कहाँ आ गया मैं, जंगल में मंगल ना होता उनका तो रास्ते मैंने घुस गया मैं। कोई नहीं, देख लेते हैं, कहीं ना कहीं तो निकल ही जाएगा है, लेकिन भैया दर्द लग रहा मुझे, थर हो रहा मुझे, वो जंगल दिख रहा है मेरे पीछे। ये रोड किधर निकलती है, हाँ मेन रोड ऊपर जेड़ा पुल है आगे, अच्छा ठीक है, लेकिन रास्ता बताया तो सही होगा। तो भाई शमशान घाट पे लेके, ये तो शमशान घाट है यार यहाँ पे, वो भैंस किया कहाँ ले गया क्या मुझे शमशान घाट पे। अरे भैया बचाओ रे, अरे निकलो रे यहाँ से, शमशान घाट का रास्ता बता दिया, क्या नाम केड़ा रास्ता, सिटी है, सिटी वाला। एक बहन ने तो मुझे शमशान घाट का रास्ता बता दिया, ये वाली कहीं मुझे कब्रिस्तान तक ना पहुंचा दे भाइयों। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये सिटी वाला रास्ता है, सिटी वाली साइड जाना, ये रास्ता उधर ही होता है, अच्छा ठीक है। ये रास्ता कहाँ जाता है, ये रास्ता कहाँ जाता है, रास्ता
सीधे जाना है। सीधे सीधे अगे जाना है। अच्छा ठीक है। अच्छा पुली उत्थे गए ना पुली। ठीक है शुक्रिया। लेडीज़ के बाद बच्चे मिल चुके हैं फिर रास्ता बताते हुए। उम्मीद है बच्चे मन के सच्चे हैं, हमें सच्चा रास्ता देखे। घूम घूम के फिर से वहीं लेके आ गई। सो गाइस फाइनली जो रास्ता बच्चों ने बताया था तो मैं बिल्कुल उसी रास्ते पे चलते हुए फाइनली एक एरिया में पहुंच गया जिसका नाम है फ्लाई मंडाल। तो ये पुल है जो तवी के ऊपर से जाता है, तो यहीं से मैं गुजरा तो पार वाली साइड पहुंच गया यहाँ से इस पुल से। तो ये फ्लाई मंडाल का एरिया है, फ्लाई मंडाल ही है, ये क्या है जो भी है, पंडाल चंडाल जो भी है। तो यहाँ से मैं क्रॉस करके पहुँच गया फाइनली। सो गाइस फाइनली जो फ्लाई मंडाल के एरिया मैंने क्रॉस किया और उसके बाद तुरंत मैं पहुँच गया एक और एरिया में। तो ये एरिया कुछ जाना पहचाना था, वो इसलिए था क्योंकि ये मेरी ऑफिस वाली रोड ही है। और जैसे मैंने एरिया की आसपास की लोकेशन देखी तो मेरे अंदर ना एक अजीब सी रोशनी चमकी मेरी आंखों में, जो सुकून मिला ना देखे कि हाँ भाई ये तो कोई मेरी जानी पहचानी जगह है। फाइनली लगता है मैं सही रास्ते पर पहुँच गया। तो हाँ ये ऑफिस की रोड ही थी। तो फिर मैं यहाँ से निकल गया और आगे तो मुझे पता ही है कहाँ जाना है, ठीक है, क्योंकि ये तो जानी पहचानी रोड थी। लेकिन पीछे जो पूरा हुआ वो तो मैं पूरा घबरा गया था बाइक, और मेरे को पता ही नहीं था उस एरिया में पहले कभी गया ही नहीं हुआ। फर्स्ट टाइम मैं उस एरिया से निकला हूँ तो थोड़ा मतलब वो हो गया था यार, मैं भटक तो नहीं गया, चला कहाँ जा रहा हूँ। और मैं गूगल का तो हेल्प ले ही नहीं रहा था। ये भी एक तरह से चैलेंज ही था कि आज लोगों के भरोसे पे देखता हूँ कि सही मंजिल पे पहुँच पाता हूँ या नहीं पहुँच पाता। लेकिन हाँ लोगों के भरोसे पे कहीं ना कहीं मैं पहुँच गया। यानी गूगल मैप तो है ही है, लेकिन लोग भी कभी कभी आपको सही रास्ता बता सकते हैं। तो फाइनली यहाँ से मैं निकल गया आगे की तरफ और अपने घर की तरफ मुड़ गया। इसलिए जो रिएक्शन का जो मेरे मन में ख्याल था कि और लूँ वो मैं भूल गया। मैंने कहा रिएक्शन जाए भाड़ में, किसी तरह से घर पहुँचाऊँगा, क्योंकि मुझे भूख और प्यास इतनी ज़्यादा लगी थी, क्योंकि मैंने खाना भी नहीं खाया था दोपहर का, ये दोपहर का टाइम है। तो फिर मैंने सोचा कि रहने दो, अब रिएक्शन जितने लेने थे ले लिए, अब सिर्फ यही है कि घर पहुँच जाऊँ किसी तरह। तो मैं इधर से फटाफट निकल गया घर की तरफ और ये पूरा सीन हुआ मेरे साथ रास्ते में आज, जैसे कि आप देख रहे हो। और मैं अभी भी डब कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ना माइक की जो थी ना वायर लगाना ही भूल गया। लास्ट जो था ना आपने जहाँ तक मेरी आवाज़ सुनी क्लियर, वो माइक लगी थी। उसके बाद मैं जब वापस में बैठा बाइक स्टार्ट की और वो लगाना भूल गया, प्लग करना ही भूल गया। उसके बाद बोले जा रहा हूँ, उसके बाद रिकॉर्ड हुआ ही नहीं है मेरी वॉइस, जो भी हुई है बिना माइक की हुई है वो भी। और वो उसको पता ही है आपको, जब बिना माइक की करोगे तो आपको सिर्फ हवा की आवाज़ आएगी या साउंड आएगी, बाइक की आपकी खुद की आवाज़ आएगी नहीं। तो इसलिए मैं डब कर रहा हूँ अभी। खैर जो हो गया सो हो गया। फाइनली अब घर की तरफ जा रहा हूँ मैं, और घर जाके सबसे पहले खाना खाऊंगा, पानी पीऊँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है दोस्तों, ठीक है। तो अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई हो ना ज़रा से भी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। और हाँ नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी, कब आएगी मैं डेली तो करता नहीं, आपको पता ही है। जब भी मतलब मेरे को लगता है फ्री टाइम होता है या कुछ होता है तो तब मैं बनाता हूँ। तो इसलिए ये मत सोचना कि ये बस टाइम पास कर रहा हूँ, मैं टाइम पास नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने वक्त और नज़ाकत के हिसाब से बनाता हूँ। क्योंकि हर वक्त तो वक्त नहीं होता ना मुझे मोटो व्लॉग करने का, क्योंकि और भी काम होते हैं। अब जो बिल्कुल वेले हैं तो वो फिर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इतना भी वेला नहीं ना हूँ। लेकिन हाँ मेरा पैशन है मोटो व्लॉगिंग करना, तो इसलिए मैं करता हूँ। और ना ही मेरे जो व्लॉग होते हैं वो स्क्रिप्टेड होते हैं, ठीक है, जो है सो है। स्क्रिप्टेड व्लॉग मैं बनाता नहीं ना, मैं सपोर्ट करता हूँ, फिर वो मज़ा नहीं रहता यार। स्क्रिप्टेड व्लॉग आप कब तक ही बनाओगे, उसको पता ही सामने के बंदे को पता चल जाता है कि ये तो सब नाटक कर रहा है, नकली है सब कुछ, मतलब ठीक है। तो मैं रियलिटी ज़्यादा प्रेफर करता हूँ एज़ कम्पेयर टू फेकनेस, ठीक है। तो इसलिए मेरे व्लॉग ऐसे ही रहते हैं यार। अब आपको पसंद आए नहीं आए वो तो आपके टेस्ट के ऊपर है। मुझे पता आपको एंटरटेनमेंट मिलती होगी स्क्रिप्टेड देख के, लेकिन सॉरी मैं वो नहीं करता हूँ। लेकिन देखूँगा यार अभी, लेकिन नहीं, मैं ज़्यादातर ना रियल ही रहना चाहता हूँ, ठीक है, जैसा हूँ वैसा हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं ज़्यादातर वही व्लॉग बनाता हूँ जिसमें मतलब रियलिटी ज़्यादा हो, ठीक है। तो अभी जो आपने देखा अभी तक उसमें कोई भी मतलब फेकनेस तो थी नहीं, जो था सामने आपके मैंने दिखा दिया, ठीक है, रियली थे ना कम से कम। तो यही था। चलिए बाय बाय, फिर मिलते हैं आपसे। जय हिंद।